हेलो एवरीवन। आज हम देखने वाले हैं कि टेबल फैन जो हमारा आता है उसको फिट कैसे करते हैं। नया टेबल फैन है, अभी अनबॉक्सिंग इसके करके मैं आपको दिखाता हूँ कितने पार्ट आते हैं और इसको फिट कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये सभी है हमारे टेबल फैन के पार्ट्स। सबसे पहला पार्ट आता है वो है जो हमारा टेबल फैन के एग्जिट नीचे लगता है, वो जिसके ऊपर टेबल फैन होता है, और ये है उसका डंडा, और ये है पंखे की जाली, ये है पाखड़ा और ये है मोटर। तो आइए सबको जॉइंट करके सीलिंग फैन की फिटिंग करते हैं।
फाइनली हमने पंखे की फिटिंग कर दी है। आप देख सकते हैं उसका लुक कुछ इस तरह से आता है। अभी इसको चालू करके भी टेस्टिंग करेंगे। अभी हमारा सीलिंग फैन कंप्लीट हो चुका है। तो भाई लोग, आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।